जंगल में भीषण सूखा पड़ गया था और बंदर गर्मी से परेशान होकर अपने पूरे शरीर पर बर्फ रगड़ने लगा। लेकिन उसकी गर्मी से बर्फ तुरंत पिघल जाती। ठंडक पाने के लिए वह फ्रिज में घुस गया, पर उसकी तपिश से फ्रिज भी गर्म होकर खराब हो गया। गुस्से में बंदर का खून खौलने लगा और तभी उसका दोस्त कछुआ अपनी पीठ पर एक बर्फ की ठंडी गुफा लेकर आ गया। बंदर उस गुफा में घुसकर मजे से ठंडी हवा में लेट गया और राहत की सांस ली। लेकिन तभी कछुआ उदास होकर रोने लगा, क्योंकि तुमने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।